हम अक्सर अपनी लाइफ के इम्पोर्टेंट प्लान्स कल के लिए छोड़ देते हैं, पर सच तो ये है कि कल कभी नहीं आता। कल की चिंता छोड़ो, छोटी शुरुआत करो पर आज ही। डाउनलोड द बटोक ऐप नाउ। हम अक्सर अपनी लाइफ के इम्पोर्टेंट प्लान्स कल के लिए छोड़ देते हैं, पर सच तो ये है कि कल कभी नहीं आता। कल की चिंता छोड़ो, छोटी शुरुआत करो पर आज ही। डाउनलोड द बटोक ऐप नाउ।